अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो हम आपको बताएंगे कि चूज़ों को जो नेचुरल डाइट होती है, मतलब अच्छी ग्रोथ के लिए वो एंटीबायोटिक भी है, वो अच्छी ग्रोथ के लिए भी होता है। चूज़े अच्छी ग्रोथ करते हैं तो उनके ऊपर आज आपको वीडियो बना के बताएँगे। तो व्यूअर्स देखें, अभी आज चूज़े थोड़े सुस्त हुए हैं क्योंकि पिछले 2-3 दिन बारिश रही है, तो बहुत सुस्त हुए हैं। ये देखें आप, ये देखें, ये चूज़ा सुस्त है। तो अभी इन्हें हमने धूप में निकाला है, तो माशाल्लाह अभी इन्हें वो चीज़ आपको भी बताएंगे जो चीज़ हमने डाली है। इन्हें 3 चीज़ों का मिक्सचर बना के हमने इन्हें दिया है, वो आपको भी हम बताते हैं। ये देखें व्यूअर्स, ये इसमें अदरक है, छोटे छोटे पीस किए हैं अदरक के। उसके बाद लहसुन है और उसके बाद प्याज है। प्याज तो हफ्ते में एक बार दें, 2 बार दें, 2 बार नहीं दे सकते तो 1 बार लाजमी देना चाहिए प्याज। इससे ग्रोथ अच्छी होती है ये, और एंटीबायोटिक भी है। तो ये देखना व्यूअर्स, अभी हम इनको ये प्याज के पीस किए हैं, लहसुन है और अदरक के छोटे छोटे पीस करके दिए हैं, और अभी हम और डालेंगे। ये सब बड़े शौक से खाते हैं। ये आज थोड़े सुस्त हुए हैं तो इंशाल्लाह अभी सेट हो जाएंगे। अभी नहीं, हमने पहले भी डाला है तो पहले खा भी चुके हैं। तो इससे पहले हमने इन्हें दाना दिया था, दाना इन्होंने खाया, तो इस वजह से ये फूल हुए हैं। अभी माशाल्लाह ग्रोथ देखें। अभी तकरीबन 1 महीने का छोटा चूज़ा होगा जो हमने मुर्गी के नीचे निकलवाए थे, ये वाले। और दूसरा जो है ये बड़ा चूज़ा, ये है 36 दिन का। तो ये वजह ग्रोथ देख सकते हैं आप इनकी। ये माशाल्लाह ये तकरीबन पाव से पाव के चूज़े होंगे ये वाले। ये जो है वो वाला चूज़ा पाव का है, 200 ग्राम से ऊपर ही है, 250 ग्राम पाव का एवरेज तकरीबन पाव है। तो इनको अच्छी इन्होंने अभी तक ग्रोथ की है माशाल्लाह। तो आपके लिए वीडियो बनाई है तो व्यूअर्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखना कि ईमान अल्लाह।